आज का कैदा आज पिक्चर डिस्क्रिप्शन करने वाले हैं, ठीक है? ओके, सो व्हाट यू नीड टू डू इज जस्ट राइट डाउन, आई थिंक पूरी तरह से पिक्चर नहीं शो हो रही है, इतना इतना पोर्शन शो रहा होगा. ओके मैम. ओके, सो स्टार्ट राइटिंग अबाउट द पिक्चर डिस्क्रिप्शन एंड ट्राई टू राइट अ प्रॉपर स्टोरी. लास्ट टाइम यू जस्ट केम अप विद अ फ्यू पॉइंट्स, but this time you need to write about the, you need to create a whole new story. Okay, just like the girl who was sitting in the front bench, you can say the Martha, name her Martha, name each and every of the character here and just make a little small story about them and try to describe that what's going on in the class right now, what she must be explaining everyone and what they are thinking about that topic. Okay. Yes. You can also include some of your experiences with the class, just like if I'm taking your class or any of your college or school teacher taking your class, and in middle of that you are getting some of the thoughts about playing in the garden, going for the ice cream going to the ice cream parlor or something like that. So you can add some of your experiences to make it more spicy and make it more interesting for everyone. Okay. Yes. Okay, Ashwini, kita ho gaya? हो गया ना. सो अश्विनी, व्हाट हैव यू लाइक, व्हाट हैव यू कम अप विद? आई गिव द टॉपिक टॉपिक आई गिव द स्टोरी नेम टुडेज क्लास. दिस इज अ विवा स्कूल. इट इज अ सेमी इंग्लिश मीडियम स्कूल. There is a very popular school in a village because here all types of students come for study. It is also famous for the help of needy students. Once upon a time, in eight A. Ashwini, sorry to interrupt, but starting में जो इतना सब कुछ लिखा है that I am studying in Niva College, that was unnecessary. You can only start up with a line. Once upon a time, there was a school where you can name the characters: Martha, Chris. And others we used to study together in class, this and this. And there was an English teacher or some physics teacher who were teaching them a particular topic of laws and motion. Okay, this way. Yes. Okay, so haan. Once in the time se padho. मैम मुझे थोड़ा करेक्शन करने दो ना, तब तक कस्तूरी कर मना, थोड़ा सा करेक्शन. ओके, रूपाली कैन प्रोसीड विद इट. ओके. This is Saint Xavier School. The school starts up at 7 o'clock in the morning. Teachers are teaching English subject. Is in class 5th. In it, the teacher is explaining the lesson to them. All the children are listening attentively. All the students are listening attentively. इतने लिखा मैम. ओके, ठीक है. नेक्स्ट संगीता, सॉरी बासंती. यस मैम. दिस इज अ विद्या मंदिर स्कूल. It class is 5th standard. In class, teacher teaching the students in class and all students sit quietly and... Ek minute, Vasanti, wait. In class, teacher is teaching in class. Do bari in class kyun likha hai? Ya to tum likho ki teacher is teaching in the class. Or in class, teacher is teaching. That's it. Why are you repeating in class in the starting of the sentence and also in the end of the sentence? It is unnecessary, na? Ha. Then continue in the class. Aage. And all students sit quietly and listen. Teacher what say? This period is Marathi and teacher is Sona. This teacher favorite of all. Sona ma'am teaching very nice. She talk with all polite. So this teacher all are favorite. Okay. Okay. Let's do one thing.
जो अभी अभी एक टैब, कितने टैब्स अभी तुम्हारे पास? अभी दो दो है और एक है ना, फोर है। हाँ एक टैब जो अभी यूज नहीं हो रहा है उसकी स्क्रीन हाँ शेयर करो और गूगल ट्रांसलेट खोलो। हाँ हाँ हाँ, तो गूगल ट्रांसलेट खोला ना, अभी बासंती बात कर रही थी, राइट? बासंती, जस्ट टाइप हाँ द होल कंटेंट हियर, इंग्लिश वाला पोर्शन, मराठी से इंग्लिश कर रखा है ना, अभी यहाँ पे डालो इंग्लिश टू हिंदी। ओके, सो जो तुम्हारा पूरा कंटेंट है वो इंग्लिश वाले उसमें डाल दो पैनल हाँ में। वासंती, लेट मी टेल यू वन थिंग, मैम कोलोन्स एंड फुल स्टॉप्स, नहीं तो जो गूगल ट्रांसलेट है वो आंसर गलत कर देता है। हाँ मैम हाँ जहाँ पे फुल स्टॉप नेसेसरी है वहाँ फुल स्टॉप्स लगाना। मैम वासंती, जितना लिखा है ना उसका लाइन कंप्लीट करके फुल स्टॉप कर दो, और हाँ अभी मैम पढ़ते हैं हमने क्या लिखा है। अब तुम ही पढ़ोगे तुमने क्या लिखा है, ठीक है? हाँ मैम जहां पे सेंटेंस ओवर होगा फुल स्टॉप लगा दो। ओके, ऊपर से पढ़ते हैं। अब पढ़ो, पहले इंग्लिश में पढ़ो देन हिंदी में पढ़ो। हाँ मैम दिस इज विद्या मंदिर स्कूल एक काम इट करो, जो फोन से तुम ये शो कर रहे हो ना उससे अपने आप को म्यूट कर दो। अब पढ़ो। दिस इज विद्या मंदिर स्कूल इट क्लास इज स्टैंडर्ड फिफ्थ स्टैंडर्ड इन क्लास टीचर टीचिंग द स्टूडेंट इन क्लास एंड ऑल स्टूडेंट सिट क्वाइटली एंड लिसन टीचर व्हाट से दिस पीरियड इज मराठी एंड टीचर इज सोना दिस टीचर फेवरेट ऑफ ऑल सोना मैम टीचिंग वेरी वेरी नाइस द टॉक विथ ऑल बोला एक सो दिस टीचर ऑल आर फेवरेट ओके, अब हिंदी में यही पढ़ो, क्या सेंटेंसेस में गलतियां भी पता चल जाएगी। पढ़ो। हाँ मैम यह विद्या मंदिर स्कूल है यह कक्षा 5वीं कक्षा में छात्रों को पढ़ाने वाली कक्षा शिक्षक है अभी और सेकंड लाइन सभी में प्रॉब्लम क्या आई तुम्हें? पहली लाइन इज परफेक्ट, यह है विद्या मंदिर स्कूल है, ठीक है? दिस इज अ विद्या मंदिर स्कूल, ग्रेट। सेकंड लाइन में तुम्हारी कहाँ मिस्टेक हो रही पता चला? यह है कक्षा 5वीं कक्षा में, कक्षा में छात्रों को पढ़ाने वाली कक्षा शिक्षक, आगे तुमने लिख दिया है। तो एक एक पर्टिकुलर लाइन आनी चाहिए, क्या लाइन आनी चाहिए? द टीचर इज टीचिंग इन क्लास और इन स्टैंडर्ड फिफ्थ, ओके, और दिस इज अ फिफ्थ स्टैंडर्ड क्लास वेयर टीचर इज टीचिंग। दो लाइंस हो सकती है, ठीक हाँ मैम है, कर लेना। से फिर क्या हाँ आता मैम है? और सभी छात्र छुपचाप बैठ और सभी छात्र छुपचाप बैठ जाते हैं, शिक्षक को सुनते हैं क्या कहते हैं कि यह है अविधि मराठी है और शिक्षक से सोना है। गलत हो गया। तो यहाँ पे क्या आएगा? तुमने लिखा एंड ऑल स्टूडेंट सेट क्वाइटली, तो यहाँ पे फुल स्टॉप के बाद फुल स्टॉप आ गया। एंड ऑल नहीं लिखो, सीधा लिखो स्टूडेंट्स आर ट्राइंग टू फोकस एंड सेट क्वाइटली टू लिसन व्हाट टीचर सेज, टू लिसन व्हाट टीचर सेज, ठीक है? ओके, हाँ मैम फिर उसके फुल स्टॉप, देन नेक्स्ट लाइन, दिस पीरियड, सॉरी दिस पीरियड भी मत लिखो, यह सेशन, दिस सेशन इज अबाउट मराठी एंड द नेम ऑफ टीचर इज सोना। ओके, हाँ मैम देन फुल स्टॉप, देन दिस टीचर फेवरेट ऑफ ऑल, नहीं ये नहीं आएगी लाइन, ऑल द स्टूडेंट्स लाइक द टीचर अलॉट और शी इज वन वन ऑफ द मोस्ट फेवरेट टीचर्स अमंग देम। अमंग देम कब यूज होता है मुझे कोई बताएगा? व्हाई वी यूज अमंग देम? नहीं पता? नो ओके, अमंग बेसिकली सब में। या इफ आई से वासंती इज द मोस्ट सुपीरियर अमंग ऑल ऑफ यू, तो मेरा मतलब क्या हुआ कि तुम सब में जो वासंती है सबसे सुपीरियर है, तो वासंती इज द मोस्ट सुपीरियर अमंग यू ऑल। ओके, यस यस समझ में आया? सो अमंग इज सबके बीच में, तो यू कैन मैम ऑल्सो से शी इज वन ऑफ द फेवरेट अमंग द ऑल। आई ओके, सी ऑन अमंग देन टीचर वेरी नाइस, अच्छा सोना, अच्छा फेवरेट ऑफ ऑल सोना मैम, टीचिंग वेरी नाइस, शी टॉक विद ऑल पोलाइट, नो नो नो, द टीचर इज वेरी पोलाइट विद द चिल्ड्रन, दैट्स व्हाई शी इज वन। तो बार बार फेवरेट फेवरेट मत आया करो बासंती, ये चीज मैंने तुम्हारे उसमें देखी है।
जो वर्ड है ना वो रिपीट होता रहता है, काफी बारी रिपीट हो रहा है. ट्राई टू स्किप दिस चीज इन योर सेल्फ कि तुम बार बार ना एक सेंटेंस में दो बारी वर्ड या तीन बारी वर्ड लिखना अवॉइड करो, खुद से ही हाँ, करो कि तुम खुद लिखती हो उसे दोबारा पढ़ो और वहां पर अगर दोबारा आए तो उसे काटो. मैम. ठीक है, क्योंकि देखो अभी भी इस लाइन में देखो कितनी बारी फेवरेट आ गया. फेवरेट ऑफ ऑल सोना मैम टीचिंग वेरी नाइस, शी टॉक विद ऑल पोलाइट, सो द टीचर वी नो दैट शी इज वन ऑफ दैट फेवरेट टीचर अमंग ऑल. एंड देन वी नीड देयर इज नो नीड टू एक्सप्लेन एवरी टाइम दैट शी इज फेवरेट, शी इज फेवरेट. ओके, वी ऑलरेडी नो शी इज फेवरेट. ओके हाँ ओके, मैम. नेक्स्ट कौन था? रूपाली रह गई थी ना. रूपाली अपना वाला टाइप करो. चलो अब से तुम लोग यही करोगे, जो भी तुम लिखोगे ट्रांसलेट खुद से ट्रांसलेट पे अपने आपको क्रॉस चेक करोगे, ओके मैम. इससे तुम्हारा बेटर होगा. और फोन में मैंने तुम्हें सबको एक रिकमेंडेशन दी थी, ग्रामरली डालो. नहीं डाला ना तुम लोगों ने? मैम डाला था पर ना वो लैंग्वेज चेंज करने के लिए नहीं हो रहा था ना, इसलिए. अभी करो, वाईफाई चल रहा है ना? हाँ चल रहा है. बैकग्राउंड पे ग्रामरली डाउनलोड पे लगाओ, मैं सेटिंग करवाती हूँ, और इसे टाइप करना शुरू कर देना. इसी फोन इसी टैबलेट में ग्रामरली भी डालो, वही टैब चेंज करके रूपाली ग्रामरली अपलोड पे लगा दो. रूपाली तुम्हारी फर्स्ट लाइन यहीं से स्टार्ट होती है, दिस इज सेंट जीवियस. सेंट जीवियस स्कूल का नाम है. सेंट बेटा, सेंट नॉट सेंट, यू आर राइटिंग सेंट. सेंट होगा, सेंट की स्पेलिंग होती है एस ए आई एन टी, एस ए आई एन टी. ए लिख ए आई, दैट्स इट, परफेक्ट. जीवियर स्कूल बोल रही है ना? जीवियर से जीवियर, जीवियर ना, एक्स ए स्पेलिंग ठीक कर, जीवियस नहीं होगी, एक्स ए बी आई ई आर, जीवियर. क्या? एक्स ए बी एच ए नहीं बेटा, एक्स एक्स फॉर एक्स वाला एक्स क्रॉस एक्स बी आई ई आर. रूपाली जितना लिख दे वहीं पे स्टॉप कर दिया, देन पे स्टॉप कर दिया, इट्स फाइन. बाकी तो खुद रीचेक कर लेना बाद में, ऊपर स्क्रॉल कर. दिस इज सेंट जेवियर स्कूल, द स्कूल स्टार्ट्स अप एट 7 o'clock इन द मॉर्निंग. टीचर्स आर टीचिंग इंग्लिश सब्जेक्ट इन क्लास 5th. ओके, टीचर्स आर टीचिंग, देयर आर मेनी टीचर और देयर इज वन टीचर इन द क्लास? Is there a one teacher and many teachers in the class? One teacher. One. So there is one teacher, right? Yes, ma'am. Okay. So you can write teacher is not teaching English. It is an English session where teacher is teaching. Sorry, teacher is taking English class. That's it. One particular line. Teacher is taking English class. They're discussing about the particular topic in grammar. ऐसे करके लिखो, ठीक है? In ऐतिहासिक in the teacher is explaining. नीचे explore scroll कर. In it the teacher is explaining the lesson. तो भी वैसे ही दिखा रहे हैं. It is very big original. उसे क्लिक करो एक बार. किसमें? ग्रीन वाले पे. ग्रीन वाले पे. यू आर ऑन पॉइंट 1. माय नेट इंटरनेट कनेक्शन स्टेबल है. क्या मैम? इंटरनेट कनेक्शन स्टेबल है, सही आ रहा है? नहीं मैम, थोड़ा सा धीरे धीरे से चल रहा है नेटवर्क. मे बी इस वजह से रीजन हो. मैं अपनी स्क्रीन शेयर करती हूँ एक बारी. चलो मैं व्हाट्सएप से ही दिखा देती हूँ, जिससे कभी कुछ टाइप करी थी तो यहाँ पे मुझे सजेशन देने पड़ता है. कैन यू प्लीज गिव मी ऑल, कैन यू प्लीज गिव अस योर, ये मुझे सजेशन देगा ब्लॉग ऑन लाइव वैसे. कैन यू प्लीज गिव अस एक्सक्यूज. ठीक है, तो जैसे ही मैंने टाइप किया तो यहाँ मुझे दिखा रहा है यू आर इन पॉइंट. अगर मैं कुछ और लिखती हूँ, कैन यू गिव The reason. So if
इट्स राइट. देखा उसने सजेशन दे दिया कि मैंने क्वेश्चन करना चाहिए, तो ये मुझे दे रही थी यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगाओ, फिर इस पे टैप कर दूंगा वो क्वेश्चन मार्क खुद से पुट कर देगा. ऐसे बहुत बार ही होता है, जैसे कुछ भी होता है तो मुझे वो सजेशन देने शुरू कर देता है. एक चीज और दिखाती हूँ, नोट्स में आई गेस मेरे पास कुछ पड़ा होगा रैंडम. सी वाले एक मैंने टाइपो लिखा हुआ था, तो इसमें ये मुझे सजेशंस देना शुरू करेगा. एक पर्टिकुलर लाइन लिखते हैं, एक लाइन बताओ कोई भी मुझे अपने एंड से. लेट्स से मीट टुमारो ऑन बर्मिंगम प्लेस. ठीक है, अभी देखो मैंने यहाँ पे गलती की है. गलती क्या की है, वो मुझे शो कर रहा है कि मैंने जो लिखा है वो बहुत सही लिखा है, मतलब इट्स ये कि बट प्रॉब्लम क्या है कि मैंने लेट्स की स्पेलिंग गलत कर दी है. लेट्स होगा या लेट्स होगा, तो मुझे लेट्स लिखना था, तो लेट्स की स्पेलिंग उसे सही से कर दी है, देन इट करेक्टेड मी. देन लेट्स सी वी नीड टू मीट टुमारो इन बर्कलेस पार्क, ऑन थोड़ी ना होगा तो गलत हो गया, तो उसने मुझे करेक्शन दे दिया. इन नाउ माय सेंटेंस इज रेडी टू गो. अब मुझे बता रही है कैसे साउंड करता है, फॉर्मल है, ऑटोमेटिक है, कॉन्फिडेंट है, फाइन में से सेंड कर सकती हूं. यस, तो ये तुम्हें बहुत हेल्प करेगा, सजेशन देना शुरू कर देता है कि कैसा क्या है क्या नहीं है. ओके, इसे थोड़े दिन यूज करो, फिर मुझे अपना एक्सपीरियंस बताना है. जो कराया है अभी, जो कराया है इसी को अपना ट्रांसलेट पे डाल के करेक्शन करना, और ग्रामरली भी तुम्हें हेल्प करेगा काफी चीजों में जहाँ पे तुम्हारी गलतियों की करेक्शन करने में. अब जब जो भी तुम लिख रहे हो उसे डॉक में कन्वर्ट करके ना मुझे मंडे को शो करना. लेट्स सी कि कितना चेंजेस आया है बिकॉज ऑफ ग्रामरली एंड गूगल ट्रांसलेशन. ओके ओके, कोई डाउट किसी को, कोई प्रॉब्लम अभी तक कुछ समझ नहीं आया हो, क्योंकि आज यहाँ पे डिबेट केस खत्म हो रहा है, तो लास्ट डे. किसी को कोई प्रॉब्लम कुछ नहीं मैम? यस मैम, एनर्जी तो बहुत लो हो गई है तुम लोगों की, जाओ रेस्ट करो. चलो ठीक है, हैव अ नाइट, हैव अ गुड नाइट, बाय बाय. गुड नाइट मैम, बाय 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 मैम.